अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सेल टैक्स और इनकम टैक्स कैलकुलेशन के मतलब हमारी वीडियो चल रही थी तो ये इसका पार्ट टू है टैक्स कैलकुलेशन को दो मेथड्स के अंदर डिवाइड किया था पहले पार्ट के अंदर मैंने मेथड एक बताया और उसके दो पॉइंट को वाजिया किया अब इस दूसरे पॉइंट अब इस वीडियो के पार्ट टू के अंदर मैथड नंबर और इसके पॉइंट्स को वाजिया करूंगा मैं जयामत और आप देख रहे हैं इम्प्लाइज कानूट चैनल वीडियो पर जाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो पसंद तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि तमाम इंप्लाइज का फायदा हो सके तो आइए हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं दूसरे मैथड पर जाने से पहले हम पहले मैथड का थोड़ा सा जायजा लेते चले अगर जो ऑलरेडी मैं इसे पार्ट वन में वादे कर चुका हूँ अगर आपने मेरा पार्ट वन नहीं देखा इस वीडियो का तो नीचे डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दिया हुआ है आप उस पर क्लिक करके मेरी पहली वीडियो पार्ट वन वाली देख सकते हैं उसमें वजी वाजे हो जाएगा तो मैं इसमें हल्का सा आपको टच देता चलूँ कि पार्ट वन के अंदर दो पॉइंट्स थे कि एक तो कैश आपके हाथ में कैश इन हैंड छत्तीस हज़ार दो सौ रुपए उसमें हमने जो है सर टैक्स निकाल कर अमाउंट मालूम की तीस हज़ार नौ सौ चालीस रुपए इस पे से टैक्स है पाँच हज़ार दो सौ साठ रुपये तो ग्रास अमाउंट हमारी वही आ गई छत्तीस हज़ार दो सौ रुपये इस पर इनकम टैक्स है साढ़े चार फीसद तो एक हज़ार छः सौ उनतीस रुपये तो ये सारे टैक्सेस निकाल कर यानी सेल टैक्स और इनकम टैक्स हमारे जो कैश इन हैंड थी हमारे पास तो जो अमाउंट उसमें से निकाल कर हमारे पास पीछे जो परचेस का अमाउंट बची वो उनतीस हज़ार तीन सौ ग्यारह रुपये इसमें पॉइंट नंबर टू ये था कि कैश विड यानी आपके हाथ में पैसे नहीं है आप चाहते हैं कोई चीज परचेज करना फॉर एग्जाम्पल कोई पीसी सी परचेज करना चाहते हैं तो आप उस उसकी रेट पर जो है टैक्स वगैरह डालकर ये देखना चाहते हैं कि आपने कितने पैसे आप निकलवाने विद ड्रा करवाने हैं कर है, बैंक से तो इसमें जो है एक पी सी उसकी प्राइस पाँच पच्चीस हजार रुपए उस पर सेल टैक्स सत्रह फीसद जो है वो चार हजार दो सौ पचास रुपए फार्म लगे हुए आप चेक कर सकते हैं इसका लिंक मैंने नीचे दिया हुआ शीट का वहाँ से डाउनलोड करके आप इस पर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं तो ग्रास अमाउंट आपके आएगी उन्तीस हजार दो सौ पचास रुपये तो आप गो है अमाउंट वो उन्तीस हजार दो सौ पचास रुपये करवाएंगे और परचेस अमाउंट जो आपकी टैक्स इनकम टैक्स निकाल कर वो तेईस हजार छह सौ चौरासी रुपये रह जाएगी यानी आप पीसी जो है तेईस हजार छह सौ चौरासी रुपये का परचेस करेंगे और बिल्स के अंदर पच्चीस हजार उसकी अमाउंट लगेगी टैक्स डालकर लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि इसमें मैंने एक और चीज भी वाजिया की थी अगर आप ये कहना चाहते हैं कि पीसी की ओरिजिनल अमाउंट ही पच्चीस हजार रुपये है हम पच्चीस हजार परचेज करना चाहते हो तो इसमें आप इनकम टैक्स डालकर कि कितने जो है वो बिल के अंदर लगेंगे पैसे तो छब्बीस हज़ार तीन सौ नवासी रुपये बिल के अंदर इसकी प्राइस लगेगी पच्चीस हज़ार का ओरिजिनल जो है पीसी आ जाएगा आपका यानी कि ओरिजिनल प्राइस है पीसी की छब्बीस हज़ार तीन सौ नौ टैक्स डालकर इनकम टैक्स डालकर इसमें से टैक्स ये होगा और ग्रास आपकी तीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये यानी आपको तीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये कैश विद करवाना पड़ेगा और पच्चीस हज़ार रुपये आपके पास परचेज अमाउंट आ जाएगी इससे आप प्रचे, पीसी परचेज कर सकेंगे कैलकुलेशन ऑफ़ सेल्स एंड इनकम टैक्स का मेथड नंबर टू पढ़ते हैं ये आप देख रहे हैं नीचे शीट है मेथड नंबर वन की इसी को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और क्रिएट कॉपी करके मूव ट्वेंट यानी इसे शीट के आखिर में दूसरी शीट यहाँ फेंकते हैं और इसका नाम हम जो है दे देते हैं मेथड नंबर टू यहाँ पर भी हम इसको मेथड नंबर टू को नाम दे देंगे दूसरे मेथड के अंदर पहले पॉइंट की करता चलूं कि हमारे पास जो अमाउंट है वो है उन्तीस हजार सौ आठ रुपए बगैर सेल टैक्स के अब इस पे जो सत्रह फीसद सेल टैक्स है तो वो हो जाएगी पांच हजार तैतीस रुपए तो ये टोटल जो है बगैर सेल टैक्स के अमाउंट उसमें सेल टैक्स डाल छतीस हजार छह सौ इकतालीस रुपए हो गए चौंतीस हजार सौ इकतालीस तो अब चौतीस हजार सौ इकतालीस रुपए पर साढ़े चार फीसद जो टैक्स है वो पंद्रह सौ उनसठ रुपए है अब इन सबको टोटल किया चौंतीस हज़ार छः सौ इकतालीस में से पंद्रह उन्नीस टोटल गया तो छत्तीस हज़ार दो सौ आ गए तो यही मैंने फार्मूला लगाया हुआ है कि इसका सत्रह फीसद है सत्रह फीसद निकाला तो ये आ गया और इन दोनों अमाउंट्स को आपस में प्लस किया तो ये जवाब आया और इस जवाब का यानी सेल टैक्स मैच जो हमारे पास अमाउंट है इसका हमने जो इनकम टैक्स लिया तो हमारे पास ये अमाउंट आ गई और इस इनकम टैक्स के बाद हमारे पास जो ग्रास अमाउंट है वो सेल टैक्स वाले अमाउंट और इनकम टैक्स वाले अमाउंट इन दोनों को हम जमा करेंगे इन दोनों को हम जमा करेंगे तो नीचे जो हमारी ग्रास अमाउंट है वो छत्तीस हज़ार दो सौ रुपये आ जाएगी ये है मेथड नंबर टू इसकी मजदीद वजह वजहत जो है मैं पॉइंट नंबर टू में जाकर करता हूँ इसको याद रखने के लिए मैंने साथ ये सेंटैक्स भी लिख दिया आप इस सेंटैक्स की मदद से इस कैलकुलेशन को समझ सकते हैं तो आई पॉइंट नंबर टू में चलते हैं पॉइंट नंबर टू के अंदर अब हमारे पास ये ग्रास अमाउंट नहीं होगी बल्कि यहाँ पर इनकटम्स लाएँगे ग्रास अमाउंट यहाँ पर लेके आएंगे तो यहाँ पर मैं इनकम टैक्स लिख देता हूँ और यहाँ पर मैं ग्रास अमाउंट लिख देता हूँ तो इसमें भी हम वही एक मिसाल रखते हैं पीसी की क्वांटिटी उसकी एक है प्राइस उसकी पच्चीस हज़ार है तो इस पर सेट जो है चार हज़ार दो सौ पचास रुपये होगा अब इन दोनों को हम टोटल कर लेंगे यहाँ पर इक्वल का साइन लगा कर इन दोनों को हम प्लस करेंगे तो हमारे पास टोटल आ जाएगा उनतीस हज़ार दो सौ पचास रुपये अब ये ग्रास अमाउंड नहीं होगी दूसरे मैथड के अंदर इस उनतीस हज़ार दो सौ पचास का हम इनकम टैक्स मालूम करेंगे इक्वल का साइन लगा कर इस अमाउंट को जो है टोटल अमाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे और इसका साढ़े चार फीसद जो है वो इनकम टैक्स निकालेंगे तो तेरह सौ सोलह है अब यहाँ पर हम दोबारा इक्वल का साइन लगाकर इस टोटल अमाउंट को इसके अंदर जो है ये इनकम टैक्स वाली अमाउंट है इसको प्लस करेंगे और हमारे पास अब जो ग्रास आएगा वो तीस हज़ार पाँच सौ छियासठ रुपये का ग्रास आएगा तीस हज़ार पाँच सौ छियासठ रुपये का बिल बन जाएगा अब हमारे पास पर्चेल अमाउंट क्या होगी तो पर्चेसल अमाउंट जो है हमारे ग्रास के अंदर से माइनस करेंगे सेल टैक्स और इनकम टैक्स इन दोनों के जमा को हम माइनस कर देंगे तो हमारे पास जो परचेसबल अमाउंट हो जाएगी वो पच्चीस हज़ार रुपये हमारे पास आ जाएगी अब इस परचेसेबल अमाउंट के अंदर इनकम टैक्स शामिल नहीं यानी कि जो, जो प्राइस है पच्चीस हज़ार रुपये इसमें इनकम टैक्स शामिल नहीं है ये ओरिजिनल प्राइस है इससे आप अगर पी सी ख़रीदना चाहें पच्चीस हज़ार का तो उस उसमें सेल टैक्स आपको चार हज़ार दो सौ पचास रुपये देने पड़ेंगे और उसका पर इनकम टैक्स आपको एक हज़ार तीन सौ सोलह रुपये देने पड़ेंगे और ग्रास जो है तीन सौ तीस हज़ार पाँच सौ छियासठ रुपये का आपका बिल बन जाएगा तो ये मैथड नंबर टू था जो मैंने आपके साथ शेयर करना था ये नीचे वाला जो है इसमें जो मेरे मायना है इसको हम डिलीट कर देते हैं यहाँ से इसका कोई काम नहीं है तो उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई होगी कि इसमें सबसे पहले अमाउंट उसके अंदर उसका सेल टैक्स निकालना और अमाउंट के अंदर सेल टैक्स जमा कर लेना है उस जमाशुदा सेल टैक्स के का आपने इनकम टैक्स निकालना और वो जो टोटल था और इनकम टैक्स का टोटल करना आपने वो अमाउंट आपके सामने आ जाएगी जो मैंने टेबल के जरिए भी आपके सामने रखी है पेश की है कि पी है पच्चीस हज़ार का लिया आपने से उस पर चार हज़ार दो सौ पचास का टोटल उनतीस हज़ार हो गया इनकम टैक्स इस पर एक हज़ार तीन सौ हो तो ग्रास आपकी तीन हज़ार पाँच सौ छियासठ तो ये दो मेथड हैं ग्रास इनकम टैक्स डालकर तीन हज़ार पाँच सौ छियासठ और पहले मैथड के अंदर ग्रास तीन तीस हजार आठ सौ पचहत्तर विद आउट इनकम टैक्स यानी इनकम टैक्स ऑलरेडी प्राइस के अंदर शामिल है या इस प्राइस के अंदर भी शामिल है पच्चीस हज़ार के अंदर ग्रास आपकी उनतीस हज़ार दो सौ पचास होगी लेकिन वहाँ पर जो इनकम टैक्स डालने से ग्रास तीस हज़ार पाँच सौ छियासठ तो ये दो मैथड्स हैं इन दो मेथड के जरिए बिल बनाए जाते हैं जो आपको पसंद आए या जो आप ऑलरेडी बनवा रहे हो अपने अपनी निवाइस चेक कर लें आप जिस तरीके पर भी बिल बना रहे हैं उस तरीके को फॉलो करते हैं उन दोनों में से वो एक ही तरीका होगा या मेथड नंबर वन होगा या टू होगा तो उस तरीके से आप उस तरीके को आप इस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं और प्रैक्टिस करने के बाद आप अपनी जो है वो खुद बिल घर बैठे बना सकते हैं तो अगली वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपके सामने को शीट्स लाऊंगा जिस जिसपे बिल बने होंगे तो आपके सामने जो है बिल बाकायदा बनाना सिखाऊंगा कि कैसे बिल का नमूना होता है कैसे बिल बनाया जाता है तो इस फाइल को डाउनलोड करने के लिए जो तो प्रैक्टिस शीट मैं आपके सामने पेश की थी वीडियो के अंदर उसका लिंक मैंने यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दिया ये इस ये ये वाला लिंक है आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी एक पेज ओपन होगा यहाँ पर आके आप इस पर क्लिक करके भी मतलब जगह में पहुँच सकते हैं तो या आप आखिर में जाएँ तो यहाँ डाउनलोड एरो है और एक ये टेक्स्ट भी है इन दोनों में किसी से एक पे क्लिक करेंगे तो आप डाउनलोड वाली जगह में पहुँच जाएंगे तो एक्सल शीट या साथ अगर आप इमेजेस वगैरह चाहते हैं तो फोल्डर बिना आर के अंदर वो भी चीज़ें मौजूद हैं इजाफी चीज़ें तो आप उन पर क्लिक करके अपनी मतलब चीज़ जो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं गूगल ड्राइव का लिंक भी मौजूद है और इसी तरह वीडियो फाइल का लिंक भी मौजूद है जिस लिंक से चाहें आप इसे डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं और इस शीट का आप जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं